Hey guys, welcome back to my channel once again. So in this video, we are going to discuss how to find sign of roots of a quadratic equation. अगर आपने मेरे लास्ट वीडियोस नहीं देखे हैं जिसमें वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड हाउ टू सॉल्व अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन यूजिंग फैक्टराइजेशन एंड डायरेक्ट फॉर्मूला एंड हाउ टू फाइंड सम एंड प्रोडक्ट ऑफ रूट्स ऑफ अ क्वाड्रेटिक इक्वेशंस यूजिंग द शॉर्टकट मेथड. सो प्लीज मेक श्योर कि आप उन्हें सबसे पहले देखें एंड आई विल लिव द लिंक ऑफ दोज वीडियोज इन माई डिस्क्रिप्शन बॉक्स. ओके, तो साइन ऑफ रूट्स कैसे निकालेंगे. अब हमें पता है ऑलरेडी कि जैसे फॉर एग्जाम्पल मुझे दिया हुआ है कि प्रोडक्ट ऑफ रूट्स का साइन क्या है एंड सम ऑफ रूट्स का साइन क्या है, तो उसके बेसिस पे मैं साइन ऑफ रूट्स निकाल सकती हूँ. अब अगर आपने मेरा पुराना वीडियो नहीं देखा है जिसमें हमने डिस्कस करा था कि सम ऑफ रूट्स एंड प्रोडक्ट ऑफ रूट्स को सॉल्व करने का फाइंड करने का डायरेक्ट फॉर्मूला है माइनस बी अपॉन में ए एंड सी अपॉन में ए, एंड वेयर b is the coefficient of x, a is the coefficient of x square and c is the coefficient of x to the power 0 या c जहां पे x का कोई भी कोफिशिएंट नहीं होगा. ओके, x की पावर कुछ भी नहीं होगी. सो ये मुझे इक्वेशन दी हुई है. सो मैं डायरेक्टली देखते से ही कैसे फाइंड आउट कर सकती हूँ साइन ऑफ द रूट्स. ओके, क्योंकि मुझे प्रोडक्ट तो पता चल जाएगा. प्रोडक्ट क्या हो गया मेरा माइनस बी अपॉन में प्रोडक्ट क्या होगा मेरा सी अपॉन में ए एंड मेरा सम क्या होगा माइनस बी अपॉन में ए. तो इस बेसिस पे मैं साइन ऑफ रूट्स कैसे निकाल सकती हूँ. तो सपोज इसके पहले मैं एक और चीज आपको क्लियर करना चाहती हूँ. आप सबको इतना तो पता ही होगा कि -1 इंटू -1 अगर दो चीजें माइनस हैं तो ओवरऑल प्रोडक्ट क्या होता है मेरा पॉजिटिव, दैट इज प्लस में. अगर ये -4 या -3 भी होगा तो भी पॉजिटिव होगा, और अगर इनमें से एक भी पॉजिटिव होता है और एक नेगेटिव होता है, नो मैटर कौन सा. अगर फॉर एग्जाम्पल 4 और 1 लेते हैं तो -4 और 1 होगा तो भी ये नेगेटिव होगा, और अगर +4 -1 होगा तो भी ये नेगेटिव होगा. आई डू होप कि इतना तो आपको पता ही होगा कि माइनस माइनस प्लस होता है एंड प्लस प्लस माइनस माइनस इज पॉजिटिव एंड प्लस प्लस इज पॉजिटिव एंड माइनस एंड प्लस आर ऑलवेज नेगेटिव. ओके, सो यही एक बेसिक कंसेप्ट रहेगा. उसके बेसिस पे हम देखते हैं हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं. ओके, सो सपोज मेरा प्रोडक्ट का साइन है पॉजिटिव, दैट इज अल्फा इंटू बीटा. मेरा पॉजिटिव है एंड मेरा सम भी पॉजिटिव, तो इसके बेसिस पे क्या होगा अल्फा भी मेरा क्या है पॉजिटिव होगा एंड बीटा भी पॉजिटिव होगा. दैट इज मेरी दोनों की दोनों रूट्स जो रहेगी वो पॉजिटिव होगी, क्योंकि सम भी पॉजिटिव आ रहा है एंड जो है मेरा प्रोडक्ट भी पॉजिटिव आ रहा है. ओके, अब यहाँ पे मेरा जो प्रोडक्ट है वो पॉजिटिव है लेकिन सम क्या है, सम है मेरा नेगेटिव. तो इसका मतलब डेफिनेटली इनमें से कोई एक ना एक तो नेगेटिव होगा. और क्योंकि मेरा जो प्रोडक्ट है वो पॉजिटिव हो गया है, सो प्रोडक्ट पॉजिटिव तभी होता अगर दोनों की दोनों नेगेटिव होते. तो इसका मतलब दोनों ही जो मेरे अल्फा है वो भी नेगेटिव होगा एंड बीटा है वो भी मेरा क्या होगा नेगेटिव. अब लेट्स मूव ऑन टू माय नेक्स्ट कंडीशन. इधर मेरा प्रोडक्ट क्या है नेगेटिव है. इसका मतलब एक जो है मेरी एक रूट पॉजिटिव होगी और एक रूट नेगेटिव होगी. लेकिन यहाँ पे क्या देख सकती हूँ मैं, सम ऑफ रूट्स क्या है, सम ऑफ रूट्स मेरा पॉजिटिव है. इसका मतलब अगर मैं अज्यूम करती हूँ कि अल्फा इज ग्रेटर देन बीटा, तो जो मेरी बड़ी वाली रूट है वो क्या होगी मेरी पॉजिटिव, क्योंकि सम क्या हो गया मेरा पॉजिटिव. अब सम पॉजिटिव तो तभी होता जब अगर जो बिगर मेंबर है दैट इज अल्फा वो पॉजिटिव हो. अब क्योंकि मेरा प्रोडक्ट नेगेटिव है तो डेफिनेटली बीटा हैज टू बी नेगेटिव. माय अनदर कंडीशन, प्रोडक्ट इज नेगेटिव एंड द सम इज ऑल्सो नेगेटिव. तो अगर मैं कंसिडर करती हूँ अल्फा इज ग्रेटर देन बीटा, तो यहां पे क्या होगा जो ग्रेटर वाली रूट है वो होगी मेरी नेगेटिव. ओके, एंड एक रूट को तो ऑब्वियसली मेरा पॉजिटिव होना ही है क्योंकि मेरा प्रोडक्ट क्या है, मेरा प्रोडक्ट है नेगेटिव. सो आई डू होप कि आप समझ गए होंगे कि कैसे हम अल्फा और बीटा को डायरेक्टली निकाल सकते हैं जस्ट बाय सीइंग द इक्वेशन, लाइक जस्ट बाय कैलकुलेटिंग c बाय a एंड माइनस b बाय a. अब ये वाले टाइप के क्वेश्चंस एक्चुअली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं व्हेन इट कम्स टू कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स लाइक IBPS PO SBI PO, जहां पे एक्चुअली आपको इक्वेशंस दे दी जाती है कि एक इक्वेशन है x स्क्वायर प्लस x माइनस 16, एक इक्वेशन है y स्क्वायर प्लस y प्लस 12.
लेट अस सपोज दैट, एंड आपसे पूछ लिया जाता है कि फाइंड कि x इज ग्रेटर देन y, ग्रेटर देन और इक्वल टू y, x इज ग्रेटर देन y, ऐसे आपको कंडीशंस दे दी जाती है. सो इस वाले टाइप के क्वेश्चंस में एक्चुअली ये दीज टाइप ऑफ ट्रिक्स आर वेरी हेल्पफुल. सो प्लीज मेक श्योर कि आप इनका पूरा स्क्रीनशॉट ले लें सो एज टू गेट हेल्प इन द कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स. So now we will find out how to find the nature of the roots. Okay, so nature of the roots से मेरा मतलब है कि whether the roots are complex, whether the roots are equal, whether the roots are rational or irrational. अगर आपको rational irrational नहीं पता है तो let me know and I'll try to make a video so as to explain you the concepts. Okay, and whether the roots are unequal है क्या exactly. ओके तो इनके लिए इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हमको पता रहे कि नेचर ऑफ द रूट्स क्या है. अब इसके लिए अगेन मैं पूरा की पूरा सॉल्व तो नहीं करूंगी इक्वेशन, तो मैं जस्ट सॉल्व फाइंड कर सकती हूँ इसको यूजिंग द फॉर्मूला b² माइनस 4ac. अब ये b² माइनस 4ac आया कहाँ से? तो ये अगर आपने मेरा डायरेक्ट फॉर्मूला वाला मेथड का वीडियो देखा है तो उसमें हमने डिस्कस करा था कि कोई भी रूट्स ऑफ द इक्वेशन क्या है, b² माइनस b प्लस माइनस अंडर रूट ऑफ b² माइनस 4ac अपॉन में 2a. ओके, अब एक रूट मेरी रहेगी प्लस और एक रहेगी मेरी माइनस, और उसके बाद में ये ऑटोमेटिकली सिंबल चेंज हो जाएगा. अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो मैं बता देती हूं कि एक रूट होगी मेरी जहां पे मेरा साइन रहेगा माइनस, ये वाला साइन, और एक रहेगा जहां पे मेरा ये वाला साइन हो जाएगा प्लस. ओके, ठीक है. तो इस बेसिस पे हम कैसे निकाल सकते हैं? सो अगर मेरा b² माइनस 4ac 0 रहा तो क्या होगा? b² माइनस 4ac इज इक्वल टू 0. सो मुझे दिख रहा है कि ये वाली जो पूरी टर्म है कैंसल हो जाएगी और ये दोनों टर्म्स भी क्या हो जाएंगे? इक्वल. तो इस वाले केस में क्या होगा? मेरी रूट्स वुड बी रैशनल एंड व्हाट? एंड इक्वल. सो यहां पे मेरी कंडीशन रहेगी रैशनल एंड इक्वल. आप अगेन अपने हिसाब से भी कोई एग्जाम्पल ले लीजिए जहां पे आप कंपेयर करेंगे तो हमेशा ये वाला टर्म ही 0 हो जाता है, तो डेफिनेटली ये वाला टर्म 0 हो जाएगा. नहीं, रूट्स क्या बची मेरी? माइनस b अपॉन में 2a माइनस b अपॉन में 2a, दैट इज बोथ द रूट्स विल बी इक्वल. सो इस केस में होगा मेरा रैशनल एंड इक्वल. ओके, नाउ व्हाट इफ मेरा जो b² प्लस 4ac है, माइनस 4ac, सॉरी, b² माइनस 4ac इज ग्रेटर देन 0. ओके, अब इसमें भी दो कंडीशंस आती है कि हो सकता है कि ये वाली जो वैल्यू है वो एक परफेक्ट स्क्वायर की हो. ओके, एंड अ परफेक्ट स्क्वायर. अ परफेक्ट स्क्वायर. सो आई डू होप आपको परफेक्ट स्क्वायर दिख रहा है क्लियरली. ओके, सो ऐसे केस में क्या होगा? the roots will be rational and unequal. okay, rational and unequal कैसे? मैं आपको बता देती हूं एक बार. सपोज कि जैसे कि मेरा ये वाला वैल्यू आया अंडर परफेक्ट स्क्वायर. क्या होता है सबसे पहले? तो परफेक्ट स्क्वायर जैसे कि 4, 49, ओके, 16, जिसका अंडर रूट करने पे एक परफेक्ट नंबर आता है. अगर मैं आपसे पूछती हूँ क्या माइनस 49 एक परफेक्ट स्क्वायर है? नहीं, माइनस 49 नहीं है. ओनली द पॉजिटिव नंबर कैन बी अ परफेक्ट स्क्वायर. ओके, तो जैसे कि 4, 49, 16 ये परफेक्ट स्क्वायर्स हैं. तो यहाँ पे अगर कोई नंबर माइनस b² प्लस ac डेफिनेटली अगर परफेक्ट स्क्वायर हुआ तो ये वाली इक्वेशन ऑटोमेटिकली मेरी सॉल्व हो जाएगी प्रॉपरली एंड बोथ द रूट्स विल बी रैशनल. एंड अगेन क्योंकि ये प्लस का साइन और माइनस का साइन रहेगा, सो इसलिए क्या होगा? मेरी रूट्स भी अनइक्वल रहेगी. ओके, एंड अब मेरी नेक्स्ट कंडीशन क्या होती है? मेरी नेक्स्ट कंडीशन होगी कि व्हाट इफ b² माइनस 4ac इज ग्रेटर देन 0 बट एंड नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर. परफेक्ट स्क्वायर को मैं ps कर देती हूं. ओके, सो इस केस में क्या होगा?
इस केस में ऐसा होगा कि हम इसकी वैल्यू प्रॉपरली निकाल नहीं पाएंगे। जैसे कि अगर मेरी वैल्यू आई 37 माइनस बी स्क्वायर प्लस 4ac की, इट इज ग्रेटर देन 0 एंड इट इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर, सो मैं इसका प्रॉपरली नहीं निकाल पाऊंगी। एंड उसके बाद ये क्वेश्चन कैसा रहेगा, ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से सॉल्व होगा, जैसा कि हमने हमारी लास्ट वीडियो में देखा था इस केस में, कि जैसे कि 5 की वैल्यू आ गई, तो 5 की वैल्यू आई तो हमारे पास क्या होगा, हम इसको सॉल्व नहीं कर पाएंगे, तो हमारी रूट्स क्या होगी, मेरी रूट्स होगी इररेशनल एंड अनइक्वल, क्योंकि मेरा प्लस माइनस का साइन तो रहेगा। तो इस केस में क्या होगा, इररेशनल एंड अनइक्वल। ओके, अब मैं देखती हूं मेरी लास्ट कंडीशन, जिसमें क्या होगा, ई की कंडीशन मेरी बची हुई है। व्हाट इज दैट, मेरी ई की कंडीशन जो कि बची हुई है, इट इज माइनस बी स्क्वायर माइनस 4ac इज लेस देन 0। अब इसमें क्या होगा, अब इसमें जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ये वाली जो मेरी वैल्यू है वो ही नेगेटिव आ गई, जैसे कि माइनस 49 अगर मेरी ये वैल्यू आती है, बी स्क्वायर माइनस 4ac जो है वो अगर मेरी वैल्यू हुई जैसे कि माइनस 49, तो इस केस में अगर मैं इसको यहाँ पे पुट करती हूँ इक्वेशन में, तो ये एक कॉम्प्लेक्स इक्वेशन को फॉर्म करेगा, क्योंकि कभी भी जब अंडर रूट ऑफ नेगेटिव आता है तो हम उसको सॉल्व करना, इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर अस एंड इट्स गोना बी काउंटेड एज अ कॉम्प्लेक्स इक्वेशन। एंड मोर ओवर यहाँ पे मेरी प्लस माइनस का साइन तो रहेगा ही सही, सो डेफिनेटली द रूट्स विल बी कॉम्प्लेक्स एंड अनइक्वल। सो गाइज, मैं एक क्वेश्चन आपको अपने साइड से दूंगी, गो इन द कमेंट सेक्शन एंड टेल मी वेदर इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की रूट्स का नेचर क्या है। ओके, फाइंड आउट using this formula and using our methods. You also are supposed to find out the sign of the roots, whether they are positive or negative, their sum is positive negative, क्या रहेगा वो भी आप मुझे find out करके बताएंगे, not by directly solving them, by using the trick that we used in the previous part of this video. So guys, I hope this was helpful and this was the end of this part, and let me know in the comment section below if you like this series. Then please don't forget to subscribe to my channel. Also let me know कि मैं और कौन सी questions के लिए और कौन से video types आपके लिए बनाऊं, so as to make your studies even more easier. Till then, stay tuned, stay subscribed.